मैं पता है बहुत ब्लेस्ड फील कर रही हूँ कि हमें ना गार्डन मिला है और उसमें बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट्स भी लगे हैं। आपको पता है? नहीं, मुझे नहीं पता, तुम बताओ। बहुत सारे हैं। आज मैं एक प्लांट बताती हूँ, ये देखो, इसके बारे में पता है आपको? नहीं। ये कभी देखा है? इसका नाम बासा है, एडाथोडा बासिका बोलते हैं, इंग्लिश में मालाबार नट भी बोलते हैं, और इसकी बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं। ये रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए बहुत अच्छा है। ये म्यूकोलिटिक है, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ हैं, ब्रोंकोडायलेटर है। तो जो हमारी श्वसन नलिकाएं उनको डायलेट करता है, उनके इन्फ्लामेशन को कम करता है। तो ये सर्दी जुकाम के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसके अलावा ये ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स होती हैं उसके लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है, जैसे कि नाक से खून आना या फीमेल्स में हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग होना, उनके लिए भी ये बहुत बेनिफिशियल है। इसकी तासीर जो है ना ठंडी यानी शीत होती है, इसीलिए ये ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स और पित्त की प्रॉब्लम्स में बहुत इसका यूज़ होता है। और बहुत सारी आयुर्वेदिक मेडिसिन में भी इसका फेमस मेडिसिन है च्यवनप्राश, तो उसमें इसकी पत्तियों का यूज़ हुआ है। इसके पत्तों का काढ़ा बना के यूज़ कर सकते हैं, पत्तियों का रस भी ले सकते हैं या वैसे पाउडर फॉर्म में। वैसे कोई भी ले सकता है? नहीं, हाँ कोई भी ले सकता है, लेकिन हाँ डॉक्टर की सलाह से ही